क्या कर रहा है आदि? नेबुलाइज हो रहे हो? आदि खुद ही बंद चालू करता, बंद कर दिया आदि आपने। तो अगर आपके बच्चों को भी सर्दी हो तो इस तरह डिस्टिल वाटर की भाप दे सकते हैं। अगर आपके बच्चों को भी सर्दी हो नॉर्मल, तो आप भी इस तरह डिस्टिल वाटर से नेबुलाइज कर सकते हैं। आदि को बहुत मजे आते हैं नेबुलाइज होने में, खुद ही ऑन ऑफ करता। खत्म करना है मेडिसिन। नहीं वो क्या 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 पहले वो खत्म हो रहा है, ऐसे निकाल के बोलो ना। ऑन कर। पहले वो खत्म हो रहा है फिर आदि खुद ही ऑन कर रहा है। कर लो ऑन जल्दी फटाफट। पहले वो खत्म हो रहा है फिर नहीं करो जल्दी, वो मेडिसिन उसमें से खराब हो जाएगी। जल्दी ऑन करो। आदि ऑन करो बेटू। आदि ऑन चलो ले करो। जाओ, लाओ मैं ऑन कर दूं। माँ से ऑन कर दे, जल्दी ऑन करो। मामा आ जाएंगी फिर मारेंगे आपको। फिर पहले वो खत्म हो रहा है फिर वो बहुत बड़ा है, वो बहुत देर तक में खत्म है। होगा। पकड़ो। वो बहुत देर में खत्म होगा, बहुत देर में होगा खत्म। खुद ही ऑन ऑफ करता है आदि।